मैं मौजी, जैसा नाम वैसा काम, कुछ भी करवा लो, करूँ तो पूरी मौज के साथ। इतना हुनर तो है आप में, अपना कुछ कर लो, दो पैसे कम कमा के। उठो ना भूतनी के मौजी से, मेरे से बेइज्जती तो ना होती रोज रोज। साले कहीं नौकरी नहीं मिलेगी, नंगा घूम। अब इस बिजनेस को ऐसा सेट करूंगा ना मैं कि मुंह ताकते रह जाओगे आप। कीजिए टीवी एंड फिल्म इंडस्ट्री ज्वाइन जॉइनफिल्म्स यूट्यूब चैनल की हेल्प से। अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और सीखिए कि कैसे बॉलीवुड में एंट्री करते हैं। जॉइनफिल्म्स यूट्यूब चैनल उनके लिए जिनका कोई गॉडफादर नहीं। एक शख्स है जिनको आई हैव टू गिव हिम फुल क्रेडिट, उनका नाम है नूर भाई, हु इज अ टेलर इन YRF। तो उन्होंने मुझे सिखाया है जो भी मैंने सीखा है, एंड आई एक्चुअली स्पेंट, बिकॉज शरत वॉज वेरी पैरानॉइड अबाउट दिस एंड मनीष ऑल्सो, कि तुम नहीं कर पाओगे यार, तुमको घुसना पड़ेगा इसमें, यू आर द वीकेस्ट पार्ट, तुमको ये सीखना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। सो आई स्पेंट एक्चुअली गुड 2.5 months जस्ट लर्निंग एवरी डे स्टिचिंग, वॉट टू डू, हाउ टू डू। मैंने बुनाई की है, एम्ब्रॉयडरी करी है, सिलाई नहीं करी। मुझे बहुत मज़ा आया। माई मदर हैज़ लर्न ऑल्सो, सो माई मम इज़ वेरी गुड विद लाइक सिलाई एंड यू नो एम्ब्रॉयडरी। कहीं ना कहीं आई फील लाइक उनको देख देख के यू नो वो होता है, सम काइंड ऑफ अ मेमोरी इज देयर। सो व्हेन आई स्टार्टेड टू डू एम्ब्रॉयडरी, आई थिंक आई पिक्ड इट क्वाइट क्विकली। आई थिंक शरत वाज वेरी इंप्रेस्ड विद माय इनिशियल स्किल्स ऑफ डूइंग एम्ब्रॉयडरी। सो आई थिंक व्हाट्स हैपेंड विद वरुण एंड मी, विच इज सच अ ग्रेट थिंग अबाउट बींग एन एक्टर, इज बिकॉज ऑफ फिल्म्स दैट वी डू, एंड वी आर सो हैप्पी दैट वी गेट फिल्म्स लाइक यू नो व्हाट मनीष एंड शरत हैव ऑफर्ड अस, दैट यू गेट टू नो अबाउट समथिंग दैट यू डोंट नो अबाउट अदरवाइज, लाइक what a life of a tailor would be, how much skill does it require, what different kind of arts, handicrafts and art is there in this country. You get to do it, you get to learn it. Ye actually kafi lamba process tha. The first step of the process was mentally to get prepared to play this character. And I think more than anything else, apne andar cheezon ko nikalna zyada zaruri tha rather than kuch dalna. And I think as an actor, wo hi karna chahiye jab aap koi character play karte hain. It's not about adding something, it's about removing something. Because I believe, and more so after this film, that an actor can play any role. You just have to find people who believe in you. We discussed our characters, we discussed the scenes, we enacted the scenes before we came on set. Then we came to Chanderi very early before we were going to start filming. That was, I think, another masterstroke apart from the workshops with Atul. He got us to come early. We spent a lot of time on set. Varun and me would never leave. I'm actually never in a comfort zone in life. Like, I like to put myself in uncomfortable positions at all times, especially as an actor. I think even when I have done the films that I've done in the past, like a Pari or even Sultan, I have not been in a comfort zone. It's not, they have not been like characters that I have played before or attempted before. So yes, this was very different because of the submissive nature of this character. No, not at all. Actually, of course, she is a much bigger star. But in the casting process, when you have a script, you go to an actor who happens to be a star. Even in Varun's case, that was the same thing. You just hope that, you know, you have a connect with the actor slash star and they agree to it. Because it's a very character-based film. It's a film where we all knew that the performance part is going to be something very challenging for whoever ends up doing it. So, I mean, in that sense, it was more about the guy accepting to play Mauji and the girl accepting to play Mamta. मुझे शुरू में बहुत डर लग रहा था दोनों से, इस बात पे कि मैंने कभी इतने बड़े स्टार्स के साथ काम नहीं किया, तो मुझे लगा कि यार ये लोग बात सुनेंगे नहीं सुनेंगे। मैंने जो भी कहानियाँ हम लोग सुनते रहते हैं मूवी स्टार्स की कि ऐसा होगा क्या कि हर सवाल का जवाब देना पड़ेगा, तो बट ऐसा हुआ नहीं बिल्कुल भी। देन आई लेटर रियलाइज दैट दे बिलीव टू मच इन मी एंड द स्क्रिप्ट, सो मैं बच गया। हाँ, वहाँ पर वो लोकेशन काफ़ी कैरेक्टर ऐड करती है फिल्म के अंदर, और एक जो रियलिज्म, जिसको मतलब रियल चीज़ों को बनाने की कोशिश होती है, उसमें बहुत हेल्प करती है। अक्सर क्या होता है फिल्में, इवन गरीब कहानी, गरीब लोगों की कहानी भी सेट पे शूट होती है तो दीवारें पता लगता है कि वो लकड़ी की हैं, तो वो बहुत खटकता है देखते हुए फिल्म तो। और दूसरी चीज़ ये होती है कि एक्टर्स को बहुत हेल्प मिलती है व्हेन दे आर, दैट्स व्हाट इज़ माय अंडरस्टैंडिंग, कि जब आप रियल लोकेशन पे खड़े होते हैं तो मतलब वो कमरा छोटा होता है, हम लोगों के लिए मुश्किल होता है शूट करना, लेकिन वो एक
एक एटमॉस्फेयर वो बहुत हेल्प करता है सब लोगों को इंबाइब करने में। नहीं बनाई चीज पर मेड इन चाइना क्यों लिखा? तू क्या लिखे? गाजियाबाद तो तू खरीदेगा? अपनी बनाई चीजों पे अपनी मोहर लगा के बेचेगी। अब जहाँ के कपड़े वहाँ का नाम सुई धागा मेड इन इंडिया। पहले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।